बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। जब हम इंग्लिश की बात करते हैं तो इंग्लिश में टोटल 26 अल्फ़ाबेट्स होते हैं और जब हम किसी भी अल्फ़ाबेट की बात करें तो हर अल्फ़ाबेट की 3 एलिमेंट्स होते हैं। सबसे पहले तो उसकी पिक्चर होती है, किसी भी अल्फ़ाबेट की पिक्चर पहला एलिमेंट होता है। दूसरा उसका नेम होता है और तीसरा एलिमेंट किसी भी अल्फ़ाबेट की साउंड होती है। तो व्यूअर्स, मुझे पेरेंट्स भी बहुत ज़्यादा इस बात पर स्टार्ट कर रहे थे और इसके साथ साथ टीचर्स भी मुझे ये बात कर रहे थे कि आप फोनिक साउंड्स के हवाले से कोई भी वीडियो बनाएं। तो आज की वीडियो में मैं आपके साथ फोनिक साउंड्स को शेयर करूंगी कि हर इंग्लिश अल्फ़ाबेट की साउंड क्या है। तो व्यूअर्स, सबसे पहले हम देखते हैं ए की अगर हम साउंड को देखें तो वो बनती है ए फॉर एप्पल, ए। अगर हम बी की आवाज़ को देखें तो बी की आवाज़ है ब। बी फॉर बेड। और अगर हम सी की आवाज़ को देखें तो सी की आवाज़ है ख। सी फॉर कैट। डी की आवाज़ है ड। तो ये वीडियो ना सिर्फ पेरेंट्स के लिए बल्कि इसके साथ साथ टीचर्स के लिए भी हेल्पफुल होगी ताकि वो अपने बच्चों को क्लासरूम में ये सिखा सकें कि हर लेटर की साउंड जो है वो क्या है। जैसा कि मैंने डी की बताई है, आवाज़ है डी फॉर डॉग। इस तरह जो अगला लेटर ई है उसकी आवाज़ है ई फॉर एग। और एफ की आवाज़ है यानी कि आपके जो लिप्स और टंग और जो मुंह है उसको आपने कैसे इस्तेमाल करना है एफ की आवाज़ के लिए। ये एफ की आवाज़ है यानी कि एफ फॉर फैन। और जी की आवाज़ है ग। जी फॉर गन। एच की आवाज़ है हो। एच फॉर हॉर्स। आई की आवाज़ है ए। आई फॉर इंक पॉट। जे की आवाज़ है जे फॉर जग। के की आवाज़ है ख। के फॉर काइट। और एल की आवाज़ है ल। एल फॉर लेमन। एम की आवाज़ है यानी कि एम की आवाज़ आप देखें कि मैं कैसे अदा कर रही हूँ। एम फॉर मोंकी। और एन की आवाज़ है नो। एन फॉर नेस्ट। अगर हम अगला लेटर ओ की आवाज़ देखें तो ओ की आवाज़ है ओ फॉर ऑरेंज। और पी की आवाज़ है पी फॉर पाकिस्तान। और क्यू की आवाज़ है क्यू फॉर क्वीन। और आर की आवाज़ है यानी कि आर फॉर रैबिट। और अगर हम एस की आवाज़ को देखें तो एस की आवाज़ आपने मुंह से निकालनी है एस फॉर सन। और टी की आवाज़ है टी फॉर ट्री। और अगले लेटर यू की आवाज़ है यू की आवाज़ है और यू फॉर अम्ब्रेला। और वी की आवाज़ है मैं मुंह से जो आवाज़ निकाल रही हूँ प्लीज़ आप उसे समझने की कोशिश करें कि वी की आवाज़ है वी फॉर वैन। और अगला लेटर हमारा डब्ल्यू है। डब्ल्यू की आवाज़ है डब्ल्यू फॉर वॉच। और एक्स की आवाज़ है यानी कि आपने एक्स और एस को मिला के एक्स
ये आवाज़ बनती है एक्स की, यानी कि एक्स फॉर एक्सरे, और वाई लेटर जो है उसकी आवाज़ है या। और जो आखिरी हमारा लेटर है वो है जी, और जी की आवाज़ होती है ज, यानी कि जेड फॉर जेब्रा। तो व्यूअर्स, आज मैंने आपको जो इंग्लिश अल्फ़ाबेट हैं उनकी साउंड आपको बताई है। मैं उम्मीद करती हूँ कि एज अ टीचर और एज अ पेरेंट ये आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होगी, क्योंकि छोटे बच्चे जो अभी तक स्कूल नहीं जा रहे उनके लिए जो अल्फ़ाबेट्स हैं उनकी साउंड बहुत ज़्यादा अहमियत रखती है, और इस तरह वो इंग्लिश को ज़्यादा अच्छे अंदाज में और ज़्यादा बेहतर अंदाज में समझ सकते हैं। तो व्यूअर्स, इसके साथ साथ मैं उन तमाम व्यूअर्स का शुक्रिया अदा करती हूँ जो कि मुझे अच्छे कमेंट्स लिख रहे हैं। इसके साथ साथ आज की वीडियो के हवाले से भी मुझे आप ज़रूर कमेंट्स बॉक्स में लिखिएगा कि आपको ये वीडियो कैसी लगी, और इसके साथ साथ ये आपके लिए कितनी हेल्पफुल है। और इसके साथ साथ अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें, ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो आपको मिल सके। तो व्यूअर्स, अगली वीडियो तक के लिए, जिसमें कि मैं इंशाल्लाह डेंगू के हवाले से बात करूँगी कि डेंगू कि अगर सिम्टम्स आप में नज़र आ रही हैं तो आप क्या इक़दाम कर सकते हैं, और इसके साथ साथ आप डेंगू वायरस से कैसे बच सकते हैं, यानी वो कौन से ऐसे इक़दाम हैं जो आप अगर करें तो आप डेंगू वायरस के शिकार से बच सकते हैं। तो व्यूअर्स, अगली वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़, शुक्रिया।